आज के मनीष स्टूडियो में आप सबके हार्दिक स्वागत है। मैं आपके दोस्त वीर पटेल फार्मासिस्ट। चलो आज कुछ नवा सीखथन। आज के हमारा टॉपिक हवा खांसी। खांसी होथे काबर और खांसी के निवारण कैसे कर सकथन एक बारे में चर्चा करबो। वीडियो बिना देरी के स्टार्ट करथन। तो खांसी होए के मुख्य कारण आप मन पता ही होई कि होथे काबर। कोई भी मौसम जब बदलते तो शरीर ओला ओकर अकॉर्डिंग एक्सेप्ट नहीं कर पावा, जेकर कारण से ओला इन्फेक्शन हो जाते, ब्लड इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन, जेकर कारण से ओला सर्दी खांसी हो जाते। तो ये होते इन्फेक्शन के नाम से। और दूसरा होते कई प्रकार के वायरल इन्फेक्शन। क्या है वायरल